गाइस आज हमारे पास है एक मिनी स्पोर्ट्स बाइक। तो भाई इसका वेट बहुत ही ज्यादा है। अगर मैं इसका नाम बताऊं तो इसका नाम है BMW S1000 RR। यहाँ पर आप लोग लुक्स देख सकते हो। और ये जो हेडलाइट है, मैं अभी एक चीज दिखाता हूँ। ये देखो, इसके अंदर हमें 2 चाबी मिलता है। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखो, मैंने स्टार्ट कर दिया। ओ भाई साउंड आ रहा है। ये देखो, यहाँ पर कोई एग्जॉस्ट नहीं है। साउंड कहाँ से आ रहा है? शायद स्पीकर यहाँ पर होगा। ये बैटरी से चलता है ना। तो एक काम करते हैं, अब मैं इसको चलाकर आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर हेडलाइट देखो, मैं ऑन कर रहा हूँ। ये देखो ऑन किया, अभी तो जल रहा है मेरा हिसाब से। तो यहाँ पर एस्केलेटर भी हमें मिल रहा है। और इधर आओ भाई। यहाँ पर देखो, हमें ब्रेक भी मिल रहा है पैर का, लेकिन मैं तो ब्रेक नहीं मार पाऊंगा। कोई बात नहीं, चलो आप चला कर दिखा देते हैं। ये देखो, मैंने एस्केलेटर दबा दिया और भाई ये देखो इजीली चल रहा है।